एक अच्छा सा आश्रम है और उधर भी अच्छे से एक गुरुजी रहते, तो भी हम चलते हैं। हम आ चुके हैं इस साइड और देखिए बहुत बड़ा बरगद का पेड़। अभी हम इस पर झूला खाएंगे। चलो। दोस्तों इधर कितनी अच्छी हरियाली है। अभी हम चलते चलते वो गुरुकुल में पहुंचेंगे और उधर हमको बहुत अच्छे अच्छे साधु लोग देखने मिलेंगे। तो अभी हमको लगातार चलने का है, 1-2 किलोमीटर दूर है, तो भी हम थकेंगे नहीं। हमारे पापा हमको कुछ दिखाने चाहते, चलो चलते। पापा ने मेरे को तो मेरे पापा ने आज मेरे को इतनी अच्छी जगह घुमा के लाए। आप हमको तो बहुत अच्छी लगी, पर कैमरा में आपको उतनी अच्छी नहीं लग रही है, जैसे रियल में हमको उतनी अच्छी लग रही है। स्वामी नारायण का मंदिर है, तो उधर बहुत अच्छे तालाब है, इधर शुद्ध हवा है यहाँ से भी, और इधर से बहुत हरियाली है। दोस्तों देखिए तालाब भी कितना अच्छा है, और मुझे पता नहीं था इधर भी इतना अच्छा तालाब है। रैली भी देखिए, इधर पूरा खेती किया हुआ है इधर। दोस्तों हम मठ में नहीं गए क्योंकि वो लोग बोले 6-7 बजेंगे तो बोट भी चली जाएगी, तो हम इधर ही रुकेंगे और हमारा कोई पहचान का भी नहीं इधर, इसीलिए हम नहीं रुकेंगे। तो अगले वीडियो में हम उधर जाएंगे उस मठ पर।
दोस्तों आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए, ये करना मत भूलिए। नीचे हीरो उधर भी हीरो पर लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और शेयर भी कीजिए।